ऐ मेरे परवरदिगार, मैंने दुनिया के हर एक रंग को देख लिया। मैंने अपने परायों के बदलते हुए चेहरों को देख लिया। मुश्किलात के तूफान खड़े हैं, मेरे खिलाफ कोई भी साजिश हो, मुझे किसी की कोई परवाह नहीं, क्योंकि मैंने हमेशा ऐ मेरे परवरदिगार, मैंने दुनिया के हर एक रंग को देख लिया। मैंने अपने परायों के बदलते हुए चेहरों को देख लिया। मुश्किलात के तूफान खड़े हैं, मेरे खिलाफ कोई भी साजिश हो, मुझे किसी की कोई परवाह नहीं, क्योंकि मैंने हमेशा जिंदगी